हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल जियांस फन लर्न। पिछली बार हमने बच्चों का वॉवेल साउंड लिया था। वॉवेल साउंड में ए, ई, आई, ओ, यू लिया था। ए के कितने साउंड है वो हमने लिया था। ई के साउंड देखे थे, आई का साउंड देखा था। इसी तरह से आज हम कॉन्सोनेंट साउंड देखेंगे डिटेल में, जिसमें हम सी को कब स पढ़ना है और कब क पढ़ना है वो देखेंगे। पहले हम सी को कब स पढ़ना है वो देखते हैं। सी के आगे ई, आई और वाई आता है, तब उसका साउंड स आता है। जैसे सी ई, सी आई, सी वाई। CENTRE सेंटर, CITY सिटी, CYCLE साइकिल। जब भी CE आया, CI आया, CY आया तो उसका साउंड स हो गया। उसी तरह से अब हम और एक वर्ड देखते हैं, सर्कल। अब इसमें CI को हम स पढ़ रहे हैं, लेकिन CLE को हम क पढ़ रहे हैं, क्योंकि ये CE नहीं है, इसमें बीच में एक लेटर है L, कॉन्सोनेंट लेटर, इसलिए ये क आ रहा है साउंड और इसका स आ रहा है साउंड। यानी जब भी CI, CY, CE आएगा उसका साउंड स आएगा। अब हम इसका और डिटेल में वर्ड्स ले लेंगे तो और क्लियर हो जाएगा। जैसे कि CE, CI, CY, ऐसे कितने और वर्ड्स हैं। तो RICE राइस, FORCE फोर्स, PIECE पीस। इसी तरह से CITY सिटी, CIRCLE सर्कल और CYCLE साइकिल, इस तरह से अगर वो आगे या पीछे कहीं पे भी वर्ड आए, CICENTRE सेंटर, वो आगे आए या पीछे आए, रूल एक ही फॉलो होता है, इसका साउंड स ही आ रहा है। जैसे कि यहाँ पे हमने IC लिखा, वो CY का साउंड स, इसलिए ये साउंड हम बेसिक जो साउंड है ना वो सिखाएंगे बच्चों को, तो उनको थरली याद हो जाएगा। अब इसे पढ़ाना कैसे है बच्चों को, हम पढ़ाते तो इजीली वो पढ़ लेते हैं, पर उन्हें हम इस तरह से और थरली पढ़ाएंगे वर्कशीट के थ्रू, तो वो और अच्छे से कर पाएंगे और उनके दिमाग में अच्छे से बैठ जाएगा ये साउंड। सी को कब स पढ़ना है, इस तरह से हमें सी के साउंड वाले वर्ड वकब लिख के देना है। जितना हम वकब लिख के देंगे उतना बच्चों को ज़्यादा इजी और आसानी से वो लोग पिकअप करते हैं। CE सेंटर, CE स, CELL सेल, CE स, CENT सेंट, CE स, ICE आइस, CE स, RICE राइस। इस तरह से उसे CE स पहले स्टार्टिंग में पढ़ने दीजिए और इस तरह से साथ में भी पढ़ने दीजिए,
जब वो ये साउंड अच्छे से आ जाएगा तो उसे इस तरह से फिल इन द ब्लैंक्स के थ्रू उनको साउंड ले लेना। इस तरह से हम फिल इन द ब्लैंक्स करके देंगे और फिर यहाँ पे ऊपर हाईलाइट करके देंगे कि उन्हें क्या लिखना है। फिर आई सी ई आइस, आर आई सी ई राइस, इस तरह से फिल इन द ब्लैंक्स के थ्रू लेंगे तो उन्हें याद हो जाएगा कि सी ई का साउंड स है, आइस, आर आई सी ई राइस। वो इस तरह से अगर एक वर्ड्स पड़ेगा आर आई सी ई, उन्हें याद करने में दिक्कत होती है। अगर हम ये साउंड के थ्रू कराएंगे तो उन्हें आसानी से याद हो जाते हैं सारे वर्ड्स, क्योंकि साउंड बहुत बेनिफिट होते हैं बच्चों को बड़े स्पेलिंग्स याद कराने में। उसी तरह से मैंने यहाँ पे सी आई का वोकैब बनाया है। सी आई टी वाई सिटी, सी आई आर सी एल ई सर्कल, सी आई एन ई एम ए सिनेमा, सर्कस, सिंड्रेला, साइकिल, फैंसी। अब यहाँ पे मैंने सी आई का साउंड है और ये सी वाई के साउंड स्टार्ट हो रहे हैं। इसी तरह से हम पढ़ने के लिए ये इस तरह से वोकैब लिख के देंगे हम, और उन्हें प्रैक्टिस कैसे कराएंगे तो इस तरह से मैच द वर्ड साउंड क, मैच द वर्ड साउंड स, सी, तो इस तरह से वो मैच करेगा। सी सेंटर, सी आई सिटी, सी वाई साइकिल, सी ई आइस, सी आई सर्कल, सी वाई फैंसी। इस तरह से वो मैच कर पाएगा उस साउंड को साउंड के साथ। इस तरह से मैच द वर्ड विथ साउंड, इस तरह से मैच द कॉलम दीजिए वर्कशीट के थ्रू, और इस तरह से वोकैब बना के दीजिए जो उन्हें पढ़ने में और याद करने में इजीली होगा। अब हमने सिर्फ स का साउंड देखा, अब हम उन्हें क का साउंड किस तरह से कराएंगे। ये क का साउंड है। सी ए, सी ओ, सी यू, सी के, सी आर सी टी, सी ए टी कैट, सी ओ टी कोट, सी यू पी कप, एल ओ सी के लॉक, सी आर यू ई एल क्रूअल। अब ये सारे साउंड बच्चों का पहले रिवीजन हो गया होता है, क्योंकि ये साउंड बच्चों का हार्ड साउंड स्कूल में पहले सिखाया जाता है, क्योंकि ये बच्चे जल्दी पिकअप करते हैं। क्योंकि ये साउंड जो स वाले साउंड है, सॉफ्ट साउंड, वो पढ़ने में बच्चों को थोड़ी दिक्कत होती है, इसलिए उन्हें पहले हार्ड साउंड सिखाया जाता है। तो हार्ड साउंड के भी इस तरह से ट्विन साउंड है, और हम इसकी भी प्रैक्टिस किस तरह से कराएंगे वर्कशीट के थ्रू, इसमें देखते हैं बच्चों के लिए। इस तरह से हम वोकैब बना के देंगे। कैप, कार, सारे सी ए वाले साउंड है, सिर्फ सी और ए है, इसमें सी ओ है। सी ओ आने पर भी वो क ही आता है। सी ए आर, सी ए पी कैप, सी ए आर कार, सी ए एन कैन, सी ए के ई केक, सी ए बी ई कैब, सी ए एम ई एल कैमल, सी ए वी ई केव, सी ए आर टी कार्ड, सी ए आर वाई ओ एन क्रेयॉन, सी ए पी टी ए एल, सी ए पी आई टी ए एल कैपिटल। इस तरह से क का साउंड आ रहा है। अब सी ओ पर लिखते हैं तब भी उसका साउंड क ही आ रहा है। सी ओ डब्ल्यू काओ, सी ओ सी के कॉक,
COT cot, COME come, COUNT count, COLD cold, COLOUR color, COPY copy, COMPUTER computer, COLLECT collect, COTTON cotton। इस तरह से यहाँ पे CU, इसका भी साउंड क आ रहा है, CUB कब, CUP कप, CUT कट, CURD कर्ड, CURE क्योर, CURSE कर्स, CUDDLE कडल। अब इसी तरह से यहाँ पे CK का साउंड भी क आ रहा है, LOCK लॉक, COCK कॉक, BACK बैक, NECK नेक, PICK पिक, DUCK डक, LUCK लक, CLICK क्लिक, PACK पैक। जब भी CK का साउंड आता है तब उसका साउंड क आ रहा है। यहाँ पे हमने CU पढ़ा तब भी उसका साउंड क आ रहा था। इसी तरह से यहाँ पे CR का साउंड है, CR उसको भी क का साउंड आ रहा है, CROW क्रॉ, CRAB क्रैब, CROWN क्राउन, CREAM क्रीम, CRY क्राई, CROWN क्राउन, CROP क्रॉप, CREW क्रू, CRAZY क्रेजी, CRADDLE क्रेडल। अब इसमें आपने ये दो साउंड CREAM क्रीम, ये साउंड देखा। यहाँ पे जैसे हम साथ में ले रहे हैं, इसे भी साथ में ही पढ़ना है। ए का साउंड भी ई ही आ रहा है। ये साउंड हमने वॉवेल्स में ले लिया। अगर आप मेरी पिछली वीडियो देखेंगे वॉवेल्स की तो ये साउंड आपको क्लियर हो जाएगा। जैसे यहाँ पे CROWN, CR को साथ में क्र पढ़ रहे हैं, OW को आओ पढ़ रहे हैं। ये साउंड O का है और ये साउंड K का है। ये वॉवेल्स का साउंड है। अगर आप मेरी लास्ट वीडियो देखेंगे तो O का साउंड, E का साउंड, वो सारा कंसेप्ट आप क्लियर कर पाएंगे। उसके बाद ये कंसेप्ट लेंगे तो बच्चों को ज़्यादा आसानी से पिकअप करने में और रीड करने में इजीली होता है। इसलिए मैं कहती हूँ कि आप पहले मेरी लास्ट वीडियो देख लीजिए वॉवेल्स साउंड की, तो आपको कॉन्सोनेंट साउंड और वॉवेल्स साउंड का कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। अब बच्चों को हम प्रैक्टिस किस तरह से कराएंगे, इस तरह से छोटी सी वर्कशीट बना के दीजिए जिसमें साउंड हम साउंड के साथ पैर करने देंगे। CROW क्रॉ, CUP कप, CK। अब CK यहाँ पे मैंने जानबूझ के हाईलाइट नहीं किया है इसको। अगर वो सही जज कर पाएगा तो वो साउंड अच्छे से सीख गया है। CAP कैप, COW काव। इस तरह से कभी कुछ मिस्टेक्स जानबूझ के भी करे तो बच्चों को वो साउंड सही तरह से सीखा है या नहीं वो हमें क्लियर हो जाएगा, और वो साउंड के साथ मैच करेगा तो उसका साउंड भी क्लियर हो जाएगा। क्योंकि हम CROW इस तरह से लिखते हैं तो उन्हें याद करने में दिक्कत होती है। CROW क्रो, तो ये साउंड और ये साउंड ये हम वॉवेल्स में ले लेते हैं, ये कॉन्सोनेंट में क्लियर होता है। इसलिए ये साउंड के थ्रू वो करते हैं तो उन्हें वर्ड्स याद करने में बहुत हेल्पफुल रहता है। ये थी मेरी आज की वीडियो। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके साथ ग्रेफिम साउंड शेयर करूँगी जो कि ट्वीन साउंड है। इसका कंसेप्ट मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी।
अगर आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगी तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू एंड हैप्पी होम स्कूलिंग।